हेलो गाइस, अभी ऑफिस जा रहे हैं, रास्ते में हैं, लेकिन स्कूटी बंद हो गया। स्कूटी बंद हो गया है और आगे नहीं जा पा रहे हैं। पानी के अंदर स्कूटी है। सोच रहे थे कि आगे पानी कम होगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी अंदर चलाया। धीरे धीरे और क्या करेंगे, अभी निकल नहीं सकते, जा नहीं सकते, क्या करेंगे।